देख सकते हो ये हमारे पास में छोटा सा बुलेट मोटर आया हुआ था। इसके अंदर क्या प्रॉब्लम था कि इसका लूप शॉर्ट था, क्लियर है। तो इसको हमने सारी चीज़ों को क्लियर कर दिया और आप इसका रिज़ल्ट देख लो। और ये हमारा परफेक्ट तरीक़ा से वर्क कर रहा है और फुल स्पीड में भी चल रहा है। हाथ को थोड़ा सा तो दर्द महसूस नहीं करने दे रहा है क्योंकि इसका हवा ठीक है। तो आप लोग कमेंट करके बताना इसका हमें कितना चार्जेस लेना चाहिए या फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर देना चाहिए। आज मैं किसी को फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करूँगा। थैंक यू।